उधर कांग्रेस लीडर नवजोत सिंह सिद्धू ने कहा कि पीएम मोदी ऐसी दुल्हन की तरह हैं जो काम कम और चूड़ियां ज्यादा खनकाती है। अगर आप प्रधानमंत्री की स्पीच सुनेंगे, तो आपको उस स्पीच में कोई भी जिक्र डेवलपमेंट का, जॉब्स का, एजुकेशन का, विमेन सिक्योरिटी का, हंगर इंडेक्स, भूखमरी, जो हमारा देश 55 से 103 पे आ गया, 119, 50% बढ़ गई है भूखमरी, राइट। वर्ल्ड बैंक ने डेवलपिंग टैग छीन लिया है हिंदुस्तान से। ये डेवलपिंग नेशन का टैग था, वर्ल्ड बैंक ने लगाया हुआ था, वो वापस ले लिया है। फार्मर्स के ऊपर, हेल्थ के ऊपर कोई एक जिक्र हो तो मुझे बता दें। मुझे लगता है राष्ट्रवाद की शरण में गए मोदी के लिए अब विकास भी राष्ट्र धर्म के खिलाफ हो गया है। एक भी बात आज विकास की नरेंद्र भाई मोदी ने नहीं की। और मुझे लगता है, और मैं छाती ठोक के कह रहा हूं, कि मोदी जी उस दुल्हन की तरह हैं